मैग चंगा है। ए जनाब इतफाक शलमानी गुड्स लाहौर। ये रंग रोगन होनी है। अच्छा टायरों की कंडीशन है। नायक जी ना कितने टायर ने लगे? 22 व्हीलर जनाब है गड्डी है। जी पोजीशन है तकड़े बिल्कुल ए वन लभदी है भाई। 1400 बोरी है। 1300 बोरी जनाब इस लोड हुई है। नाल स्पेयर टायर धरे ने। पिछले टायरों की कंडीशन है। जनाब सारी स्टोरी जी थी। एक हार्ड सीमेंट लोड की है। ठीक है जी। तो सारा जनाब थैली नहीं तकते बनी नाल इन्होंने के घायक ने के बनी है वह के जनाब देखो सोहनी गड्डी तैयार होगी। जूम करके करीब करके दसना दिया। जनाब एक ड्राइवर माठा ही है। पैसे तुसा लैके आने ने? अरे ना लैके आओ टाइम थोड़ा है बारिश बनी है।